वीवीआईपीज की मूवमेंट हो या दहशतगर्दी का कोई बड़ा वाकया, सुरागरसां कुत्तों की अहमियत से इनकार मुमकिन नहीं। मौजूदा मुल्क की सूरत हाल के पेश नज़र रेंजर्स हेडक्वार्टर लाहौर में कायम डाग सेक्शन में सुरागरसां कुत्तों की तरबियत जदीद खतूत पर की जा रही है। पाक रेंजर्स के इंतहाई तरबियत याफ्ता ट्रेनर इब्तदाई तौर पर इन सुरागरसां कुत्तों को इशारों से बैठ जाने, लेट जाने, ठहरने, किसी चीज को छोड़ने और एड़ी लगाने की तरबियत देते हैं, जबकि दूसरे मरहले में डकैती, चोरी, कत्ल, मनशियात की नकलो हरकत और मजमूम मकासद के लिए छुपाए गए बारूदी मवाद का खोज लगाने के लिए खुसूसी तरबियत दी जाती है। मैं इधर ट्रेनिंग देता हूँ कुत्तों को। 6 माह कुत्ते की उम्र हो जाए तो उसके बाद हम तैयार करते हैं। 2 माह में हम जो है बीओ तैयार करते हैं। उसके बाद जो है हम ट्रेकर डॉग, आर्म एक्सप्लोज, नारकाट्स कुत्ते तैयार करते हैं। फिर बाहर अभी कुत्ते हमारे काम करने शुरू कर दिए हैं और बाहर जाने के काबिल हैं और काफ़ी केस हमने पकड़े हैं। कल भी हम ताजपुरा में एक पकड़ कर आए हैं। तरबियत के दौरान पाक रेंजर्स के ट्रेनर ने पिस्टल और बारूदी मवाद जमीन में दबा दिया। सुरागरसां कुत्ते को छोड़ा गया तो वो खोज लगाता हुआ उसी जगह पर आकर रुका और बारूदी मवाद ढूंढ निकाला। चोरी की वारदात की खसूसी तरबियत में कुत्ते ने सामान चोरी करने वाले शख्स के कदमों के निशान और सूंघने की हिस के जरिए चोर का सुराग लगा लिया। पाक रेंजर्स के डाग सेक्शन में सुरागरसां कुत्तों की तरबियत के साथ साथ उनकी सेहत और सफाई और खुराक का भी खसूसी ख्याल रखा जाता है। सुरागरसां कुत्तों के लिए कायम कैनल्स में जरासीमों के खात्मे के लिए बाकायदगी से स्प्रे किया जाता है। पाक रेंजर्स के वेटनरी अफीसर डीएसआर डॉक्टर इमरान आशिक ने सिटी 42 को बताया कि सुरागरसां कुत्तों को सिधाने के साथ साथ उनकी फिटनेस का भी खास